एक बाल की बात है। एक छोटी सी चिड़िया थी। नाम था गुड़िया। वह बहुत ऊंचा उड़ना चाहती थी, पर उसके पंख कमजोर थे। हर दिन वह पेड़ की सबसे ऊपरी डाल को देखती और सोचती, काश मैं वहां तक पहुंच पाती। एक सुबह आंधी आई और गुड़िया डर के मारे कांपने लगी। अचानक उसने देखा कि एक घायल गिलहरी जमीन पर पड़ी है। डर के बावजूद गुड़िया नीचे उतर गई और अपनी छोटी चोंच से उसे सुरक्षित झाड़ी तक खींच लाई। अगले ही दिन गुड़िया ने महसूस किया कि उसके पंख पहले से मजबूत लग रहे हैं। उसने हिम्मत की, हवा में छलांग लगाई और इस बार वह ऊपरी डाल तक पहुंच गई। गुड़िया मुस्कुराई। उसने समझ लिया, कभी-कभी दूसरों की मदद हमें वह ताकत दे देती है जो हम अपने लिए ढूंढते रहते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।